Friends, in this video series, we are talking about class 10, chapter number 6, life processes. In our previous video series, we have talked about nutrition. Now, from this class, we will discussing about the second important life process, that is respiration. Now, first of all, what is respiration? The process of breakdown, that is oxidation of food to release energy, is called respiration. Then what is difference between nutrition and respiration? As we have earlier studied, that nutrition is also the process of breakdown of food into simple absorbable form. Then how can we differentiate between nutrition and respiration? Because nutrition is also breakdown of food and respiration is also breakdown of food. So let us understand the basic difference between life process, nutrition and respiration. In nutrition, we eat complex food, that is starch, and break it in simple form glucose, which can be easily absorbed from our intestine to our blood. तो न्यूट्रिशन में हम बेसिकली कॉम्प्लेक्स फूड खाते हैं, उसे ब्रेक करते हैं सिंपल फॉर्म में ग्लूकोज में, जिसे ब्लड इजीली अब्सॉर्ब कर पाए. दिस ग्लूकोज रीचेस टू ईच एंड एवरी सेल वाया द ब्लड. सो इन न्यूट्रिशन कॉम्प्लेक्स फूड दैट इज स्टार्च ब्रेक डाउन इनटू ग्लूकोज एंड ग्लूकोज रीचेस टू ब्लड एंड फ्रॉम ब्लड इट रीचेस टू ईच एंड एवरी सेल. नाउ इन रेस्पिरेशन the glucose is present in cell, it is further breakdown to release energy, but this breakdown require oxygen. So it is process of breakdown or oxidation of food to release energy. तो जो भी glucose हमारे cell में present है, वही ग्लूकोज फर्दर ब्रेक डाउन होगा इन प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन. पर ये ब्रेक डाउन अपने आप नहीं होता है, ग्लूकोज को फर्दर ब्रेक डाउन होने के लिए ऑक्सीजन चाहिए है. तो रेस्पिरेशन किसे बोलेंगे? प्रोसेस ऑफ ब्रेक डाउन और ऑक्सीडेशन ऑफ फूड टू रिलीज एनर्जी. अगर एनर्जी रिलीज करने के लिए ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करना पड़े तो वो प्रोसेस है रेस्पिरेशन. और कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल अब्सॉर्बेबल फॉर्म में क्लीव करना पड़े तो वो प्रोसेस है न्यूट्रिशन. सो नाउ यू कैन डिफरेंशिएट बिटवीन न्यूट्रिशन एंड रेस्पिरेशन. न्यूट्रिशन इज अ प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन ऑफ फूड इनटू सिंपल अब्सॉर्बेबल फॉर्म, वेयर इज रेस्पिरेशन इज अ प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन और ऑक्सीडेशन ऑफ फूड टू रिलीज एनर्जी. द पर्पज ऑफ रेस्पिरेशन इज टू रिलीज एनर्जी फ्रॉम अब्सॉर्ब फूड in cell. Now here in this process, glucose is used as substrate to release energy, so called respiratory substrate. Substrate, any substance which is used to produce product is known as substrate. Here in the process of respiration, mainly glucose is used, so it is called respiratory substrate. Same way, hemoglobin is used to bring oxygen into cell, so it is called respiratory pigment. Now, as we said that oxidation of food to release energy is called respiration. Now, how oxidation of food release energy? See, the food molecule have energy hold in chemical bonds. फूड के जो मोलेक्यूल होंगे, ग्लूकोज जो होगा, उसके बॉन्ड्स में, केमिकल बॉन्ड्स में एनर्जी ट्रैप्ड होती है. व्हेन ऑक्सीडेशन ऑफ फूड अकर इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, इट रिलीज एनर्जी. ग्लूकोज को जब ऑक्सीडाइज करेंगे, उसके बॉन्ड जो होंगे वो क्लीव होंगे और वो बॉन्ड से एनर्जी रिलीज होगी. अब ये जो एनर्जी रिलीज हो रही है, उसे सेल में ट्रैप करना पड़ेगा, कंजर्व करना पड़ेगा. सो सेल क्या करेगा? सेल में केमिकल बॉन्ड बिटवीन एडीपी एंड पीआई. व्हाट इज एडीपी? एडीपी इज एडिनोसाइन डाइफॉस्फेट एंड पीआई इज पाइरोफॉस्फेट टू फॉर्म एटीपी एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट. एडीपी और
पाइरोफॉस्फेट के बीच में जो बॉन्ड बनेगा, केमिकल बॉन्ड बनेगा, उसमें ये जितनी रिलीज एनर्जी होगी वो कंजर्व हो जाएगी और एटीपी बन जाएगा. सो हियर द रिलीज एनर्जी फ्रॉम ग्लूकोज इज ट्रैप विद इन द बॉन्ड्स ऑफ एटीपी. सो फॉर सेल एटीपी इज अ एनर्जी करेंसी. सो वी हैव क्लियर that what is nutrition and what is respiration, what is a basic difference between these two phenomena and how oxidation of food releases energy. Now let us concentrate on the basic four step of respiration. So basically respiration jo hoga wo char process mein hoga in living organism. Number one, breathing. Number 2, exchange between lung and blood. Number 3, exchange between blood to cells. And number 4, cellular respiration. So, puri the respiration ki process hai, usse hum 4 step mein samajh sakte hai. Sabse pehle kya hoga? Breathing. In the process of breathing, hum kya karenge? Atmosphere se oxygen ko inhale karenge aur बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करेंगे. ठीक है, दैट इज इनहेलेशन ऑफ ऑक्सीजन एंड रिलीज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. अब ये प्रोसेस, ब्रीदिंग की प्रोसेस जो होगी वो लंग से होती है. हमारे लंग जो होंगे वो फ्रॉम एटमोसफियर एयर को इनहेल करेंगे, जिसमें से मेनली ऑक्सीजन एंटर करेगा, और सेम वे बॉडी में जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो कलेक्ट होके लंग से बाहर जाएगा. दिस इज द प्रोसेस ब्रीदिंग, राइट. इन सेकेंड स्टेप जो भी इनहेल ऑक्सीजन होगा वो लंग से ब्लड वेसल में जाएगा. ठीक है, और सेम वे ब्लड वेसल का जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो लंग्स में चला जाएगा. तो सेकेंड स्टेप जो होगा वो एक्सचेंज बिटवीन लंग्स एंड ब्लड. लंग्स और ब्लड के बीच में ऑक्सीजन एक्सचेंज होगा. ऑक्सीजन जो होगा वो लंग से ब्लड में आएगा, और ब्लड का कार्बन डाइऑक्साइड जो होगा वो ब्लड से लंग्स में जाएगा, राइट. थर्ड स्टेप में क्या होगा? एक्सचेंज बिटवीन ब्लड टू सेल. अब ब्लड जो ऑक्सीजन कैरी करके आया होगा वो ब्लड ट्रांसफ़र करेगा ऑक्सीजन इनटू द सेल, राइट. और उसके बाद फोर्थ स्टेप में होगा सेलुलर रेस्पिरेशन. मतलब सेल में ऑक्सीजन जाने के बाद ऑलरेडी सेल के पास ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, राइट. तो इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन ये ग्लूकोज जो होगा वो ऑक्सीडाइज होगा, ब्रेक डाउन होगा, और उसके बॉन्ड से जो एनर्जी रिलीज होगी वो ट्रैप हो जाएगी टू फॉर्म एटीपी. एट द सेम टाइम कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मोलिक्यूल रिलीज होंगे. इन दिस डायग्राम वी कैन सी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मोलिक्यूल को यूज़ करके प्लांट्स के क्लोरोप्लास्ट, मतलब प्लांट्स फोटोसिंथेसिस करेंगे और ऑक्सीजन और ग्लूकोज रिलीज करेंगे, बनाएंगे. एट द अपोजिट साइड ड्यूरिंग रेस्पिरेशन सेल जो होगा, सेल में माइटोकॉन्ड्रिया जो होगा वो ग्लूकोज को क्लीव करेगा इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन एंड रिलीज करेगा लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, और एज अ बाई प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर मोलिक्यूल रिलीज होंगे. सो फोटोसिंथेसिस एंड सेलुलर रेस्पिरेशन अपोजिट फिनोमिना है. एक में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से ग्लूकोज बन रहा है, ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, और दूसरे फिनोमिना में ग्लूकोज इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन क्लीव होके वापस कार्बन डाइऑक्साइड और पानी रिलीज कर रहा है और साथ ही एटीपी बना रहा है. ठीक है, तो ये बात हो गई फोर स्टेप ऑफ रेस्पिरेशन की. ब्रीदिंग, एक्सचेंज बिटवीन लंग्स टू ब्लड, एक्सचेंज बिटवीन ब्लड टू सेल, एंड फोर्थ सेलुलर रेस्पिरेशन. नाउ लेट अस कॉन्सेंट्रेट ऑन टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन जो होगा वो तरह का होता है. नंबर 1, एरोबिक रेस्पिरेशन. नंबर 2, एनारोबिक रेस्पिरेशन. नाउ इन एरोबिक रेस्पिरेशन द ऑक्सीडेशन ऑफ फूड टेक्स प्लेस इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन इन माइटोकॉन्ड्रिया. एंड इन एनारोबिक रेस्पिरेशन द रेस्पिरेशन इज टेक्स प्लेस इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन इन साइटोप्लाज्म.
दूसरा जो डिफरेंस है, ड्यूरिंग एरोबिक रेस्पिरेशन एंड प्रोडक्ट आर फॉर्म दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, और एनारोबिक रेस्पिरेशन में जो एंड प्रोडक्ट बनेंगे वो होगा अल्कोहल एंड लैक्टिक एसिड। मोर ऑफ दैट, एरोबिक रेस्पिरेशन से ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, दैट इज 38 ATP, एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन से लेसर अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी, दैट इज 2 ATP पर ग्लूकोज मोलेक्यूल। नाउ विच आर द एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन, लेट अस अंडरस्टैंड इन डिटेल। इन दिस डायग्राम ये जो ग्लूकोज है राइट, ये हमारा रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट है, मतलब ये ग्लूकोज मोलिक्यूल ऑक्सीडाइज होगा, क्लीव होगा और उसमें से कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी राइट। तो ये ग्लूकोज के क्लीव होने के कुछ तीन तरीके हैं। सबसे पहले हम एरोबिक रेस्पिरेशन के बारे में बात करेंगे। तो ग्लूकोज जो है बेसिकली 6 कार्बन का कंपाउंड है, सेल के अंदर वो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होगा ठीक है। तो साइटोप्लाज्म के अंदर ये 6 कार्बन मोलिक्यूल ग्लूकोज क्लीव हो जाएगा, स्प्लिट हो जाएगा 3 कार्बन कंपोनेंट में। एक 6 कार्बन का ग्लूकोज 2 3-कार्बन कंपाउंड दैट इज पाइरूवेट में क्लीव होगा और एट द सेम टाइम सम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होगी ठीक है। फिर ये पाइरूवेट सेल के साइटोप्लाज्म से माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा। इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन 3-कार्बन कंपाउंड पाइरूवेट इज क्लीव्ड इनटू कार्बन डाइऑक्साइड्स, वाटर एंड अगेन लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिलीज राइट। तो यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया में पाइरूवेट अगेन क्लीव होगा इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, और पाइरूवेट का क्लीवेज जो हो रहा है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है। तो ये प्रोसेस को हम बोलेंगे एरोबिक रेस्पिरेशन ठीक है। मोस्ट लिविंग सेल परफॉर्म एरोबिक रेस्पिरेशन, बट इन सम केसेस एनारोबिक रेस्पिरेशन ऑल्सो कैन अकर। अब एनारोबिक रेस्पिरेशन में क्या होगा, अगेन सेल के साइटोप्लाज्म में ग्लूकोज मोलिक्यूल होगा, वो स्प्लिट होगा इंटू 3 कार्बन मोलिक्यूल्स ऑफ पाइरूवेट। एक ग्लूकोज से 2 पाइरूवेट के मोलिक्यूल बनेंगे और एनर्जी रिलीज होगी। अब ईस्ट सेल में क्या होगा कि इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन ये जो 3-कार्बन कंपोनेंट पाइरूवेट है वो 2-कार्बन मोलिक्यूल इथेनॉल में कन्वर्ट हो जाएगा। सेम टाइम कार्बन डाइऑक्साइड का एक मोलिक्यूल रिलीज होगा और कुछ एनर्जी रिलीज होगी, दैट इज 2 ATP राइट। और इसे हम बोलेंगे इथेनॉलिक फर्मेंटेशन। इथेनॉल फर्मेंटेशन इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें ग्लूकोज से इथेनॉल बन रहा है इन ईस्ट सेल ठीक है। तो ये एक तरह का एनारोबिक फर्मेंटेशन हो गया। दूसरा जो होता है मोस्टली हमारे मसल सेल में होता है ठीक है। हमारे मसल सेल में भी क्या होगा कि ग्लूकोज जो होगा वो पहले मसल के साइटोप्लाज्म में पाइरूवेट में स्प्लिट हो जाएगा, अगेन 2 ATP रिलीज हो जाएंगे, और ये जो पाइरूवेट है हमारे मसल में इन लैक ऑफ ऑक्सीजन वो कन्वर्ट हो जाएंगे 3-कार्बन कंपोनेंट लैक्टिक एसिड में और सम अमाउंट ऑफ एनर्जी दैट इज 2 ATP रिलीज होंगे। अब यहाँ पे ऐसा है कि मसल सेल में क्यों ऑक्सीजन के एब्सेंस में ये प्रोसेस हो रही है, तो जब हम विग्रस एक्सरसाइज करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी की ज़रूरत होती है और उतने अमाउंट में ऑक्सीजन मसल सेल को पहुंच नहीं पाता है। इन दैट केस मसल सेल इज सिंपली कन्वर्ट पाइरूवेट मोलिक्यूल इनटू 3-कार्बन लैक्टिक एसिड और 2 ATP रिलीज हो जाएंगे। तो जब भी हम विग्रस एक्सरसाइज करेंगे वी फील द मसल क्रम्प्स ठीक है, हमें पेन होता है और सॉलिड क्रम्स फील होते हैं ठीक है। फिर ग्रेजुअली ये जो क्रम्स फील हो रहे हैं वो लैक्टिक एसिड का डिपोजिशन होता है इन मसल सेल। इन केस ऑफ विग्रस एक्सरसाइज हमारे मसल सेल पाइरूवेट को सीधा लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर रहे हैं और 2 ATP रिलीज होगे। अब ये जो प्रोसेस होगी वो भी इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन हो रही है इन मसल सेल, तो उसे हम बोलेंगे एनारोबिक फर्मेंटेशन और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। सो दिस आर द डिफरेंट वेज बाय विच ग्लूकोज कैन ब्रेक डाउन और ऑक्सीडाइज टू रिलीज एनर्जी।
और ये स्प्लिटिंग अगर ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है इन माइटोकॉन्ड्रिया तो इसे हम बोलेंगे एनारोबिक रेस्पिरेशन। कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और 38 ATP प्रोड्यूस होंगे वाया एरोबिक रेस्पिरेशन। वेर इज अगर ये ऑक्सीजन के एब्सेंस में होता है इन यीस्ट सेल तो इसे हम बोलेंगे इथेनॉल फर्मेंटेशन, जिसमें इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी दैट इज 2 ATP प्रोड्यूस होंगे। और थर्डली अगर हमारे मसल के सेल में इन लैक ऑफ ऑक्सीजन पाइरूवेट जो है वो कन्वर्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड में और अगेन 2 ATP प्रोड्यूस होंगे तो उसे हम बोलेंगे लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। सो दीज आर द डिफरेंट टाइप विच रेस्पिरेशन कैन अकर। सो इन दिस क्लास वी हैव स्टडीड द बेसिक्स ऑफ रेस्पिरेशन। इन आवर अपकमिंग क्लासेस वी विल डिस्कस अबाउट द रेस्पिरेशन इन प्लांट्स एंड ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। If you like the video, kindly hit the like button, share it with your friends, and subscribe to my YouTube channel. Thank you.